गुड मॉर्निंग दोस्तों, तुम सब कैसे हो। ये देखो हमारे पास एक जेसीबी रिमोट कंट्रोल वाला जेसीबी। वाह बहुत बढ़िया। ये देखो ये तो इसका रिमोट है। आज हम ये जेसीबी को चलाएंगे। ठीक है दोस्तों, उससे पहले जो भी मेरा चैनल में नया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो और बेल आइकन को दबा दो। चलो आज हम ये जेसीबी को चला कर देखें। ठीक है दोस्तों, चलो चलो जेसीबी आगे बढ़ो। ओ नो, यहाँ पर तो रेत की पटरी है। ये देखो यहाँ पर क्या हुआ है। देखो शेर ने तो, ये तो थॉमस ट्रेन है, इसको तो तोड़ दिया। देखो जंगली जानवर सभी ट्रेन पर अटक गया। ये देखो यहाँ पर गंडर है, नीचे तो भालू है। ये देखो ये तो स्टीम इंजन के ऊपर एलिफेंट उठ गया है। ओ नो, देखो सभी ट्रेन का क्या हालत किया। यहाँ पर देखो ये तो यहाँ पर देखो बुलेट ट्रेन है। देखो जंगली जानवर ने ये ट्रेन का क्या हालत किया। ओ नो, देखो सब ट्रेन तोड़ दिया। चलो हम किसी से मदद मांगते हैं, कौन से मदद करे। यहाँ पर देखो दो पुलिस कार है, दो पुलिस बाइक है। चलो पुलिस बाइक से मदद मांगते हैं। पुलिस साहब मदद कर दो, वहाँ पर जंगली जानवर ने अटैक कर दिया। ठीक है हम जाते हो, चलो जल्दी चलो। पुलिस बाइक से पिटाई करेंगे ये सब जानवर को। ठीक है दोस्तों, वीडियो को आखिरी तक देखते रहो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। पहले शेर को मारो, पुलिस बाइक से शेर को मारो। वाह देखो एक बार में ही शेर गिर गया। आप गंडर को मारेंगे, मारो फिर से मारो ट्रेन से नीचे उतरो। अब हम भालू को मारेंगे, इस भालू को मारो फिर से मारो। अब ये एलिफेंट को उड़ के मारेंगे। वाह मार दिया। देखो एलिफेंट गिर गया। वाह वेरी नाइस। चलो दोस्तों आज हम ये ट्रेन को ठीक करेंगे। देखो ट्रेन तो हालत क्या, देखो ट्रेन तो एकदम बुरी हालत कर दिया। चलो हम ट्रेन को ठीक करते हैं। ठीक है दोस्तों, चलो पहले ये थॉमस ट्रेन को ठीक करते हो। चलो पहले इसको यहाँ पर लगाना होगा। ठीक है, वीडियो को आखिरी तक देखते रहो और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ठीक है, चलो तब तक हम ये ट्रेन को ठीक करते हूँ। पहले इसका आगे वाला हिस्सा जोड़ देती हूँ। ये देखो ये आगे वाला हिस्सा लग गया। अब ऊपर का हिस्सा, वाह ये तो मेरा ट्रेन ठीक हो गया। चलो अब ये स्टीम इंजन है, इसको मैं ठीक करती हूँ। ठीक है, बहुत बढ़िया, ये भी ठीक हो गया। देखो चलो अब क्या है, ये तो एक इंजन है, एक्सप्रेस ट्रेन है। ये तो बुलेट ट्रेन है। देखो बुलेट ट्रेन को भी गिरा दिया था। चलो सभी ट्रेन को हम साइड में लगाते हैं। इसका बुलेट के पास स्टीम इंजन के पास थॉमस ट्रेन और एक ट्रेन है मेरे पास, देखेंगे। ये देखो एक है एक्सप्रेस ट्रेन। ठीक है, चलो इसको हम चला कर देखेंगे। पटरी पर नहीं, हम इसको जमीन पर चलाएंगे। देखते हैं जमीन पर चलते हैं कहेंगे। ये देखो ये ट्रेन तो जमीन पर जा रहा है। ओ नो, ये तो गिर गया। फिर से सीधा कर देते हो। चलो तुम यहाँ पर चलो आगे चलो। रुक क्यों गए? ये देखो ये ट्रेन तो रुक गए। चलो इसे हम यहाँ पर रखेंगे। ठीक है दोस्तों, इसे हम रख दिया। चलो आगे देखते हैं। आगे तो एक मॉन्स्टर कार है। वाव, चलो बच्चों इसे हम चला कर देखेंगे। ठीक है, चलो पहले इस मॉन्स्टर कार से ये शेर को धक्का देंगे। मारो शेर को, मारो। वाव वेरी नाइस। चलो देखो ये तो थॉमस ट्रेन को धक्का दिया। चलो आगे देखते। आगे देखो एक बेबी है, इसका नाम तो सोनू है। तो देखो उसके बाजू में उसका मामी है, सोनू की मामी है। वाव सोनू की मामी, मैं सोनू को घूमने ले कर जाती हूँ। ठीक है जाओ। चलो सोनू तुम्हें हम चॉकलेट देंगे। ठीक है, चलो तुम आगे बढ़ते रहो। वाह चलो आगे चलो।